2 पैकेट है इसमें 398 रुपये का। अब इसको हम अंदर से दिखाते हैं। जोलो चिप्स लास्ट चिप चैलेंज, आप देख सकते हैं 5 ग्राम का है ये, इसमें 2 है 398 रुपये में। एक पॉकेट में एक है, दूसरे में भी एक है। ये 400 रुपये का 2 चिप्स है। बहुत महंगा चिप्स है, इससे तो लगता है महंगा कोई चिप्स ही नहीं होगा। एक पॉकेट में एक ही है 200 रुपये का और दूसरे में एक है 200 रुपये।